अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अतीकुर रहमान है और आप देख रहे हैं एफर्टलेस मेडिकोज। हम आज से बात करेंगे इन्फेक्शियस डिजीज़ के बारे में। आज की हमारी डिजीज़ जो है होपिंग कफ है। होपिंग कफ को हम 100 डेज कफ या पर्टूसिस भी कहते हैं। अब पर्टूसिस दो लफ्ज से मिलकर बना है। पर्टूसिस का मतलब है PER का मतलब होता है सवियर एंड टूसिस का मतलब होता है कफ। टूसिस कहते हैं कफ को, मतलब सवियर कफ को पर्टूसिस कहा जाता है। जहां तक बात है एजेंट की, यानी काजेटिव एजेंट कौन सा हो सकता है? काजेटिव एजेंट है ग्राम नेगेटिव बैसिलाई नॉन इंटेरिक बोर्डिटेला पर्टूसिस। बोर्डिटेला पर्टूसिस और सोर्स जो है होपिंग कफ का सोर्स है इन्फेक्टेड पर्सन, यानी कि एक शख्स अगर इन्फेक्टेड है तो वो दूसरे को भी इन्फेक्ट करेगा, इसलिए सोर्स है इन्फेक्टेड पर्सन। सोर्स के बाद है मोड ऑफ ट्रांसमिशन, यानी एक शख्स से दूसरे शख्स में मुंतकिल कैसे होती है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन है ड्रॉपलेट या एयरबोर्न। अब बात करते हैं इंक्यूबेशन पीरियड की। इंक्यूबेशन पीरियड जो है, इंक्यूबेशन पीरियड बाज बुक्स में 7 से 12 दिन लिखा हुआ है और बाज में 3 से 12 दिन। कुछ बुक्स में 7 से 12 दिन और कुछ में 3 से 12 तक लिखा हुआ है। तो आपको ये दोनों ही पता होना चाहिए। जो आपके एमसीक्यूज में या जिस भी चीज में आप टेस्ट दे रहे हैं, जो उसमें आए आप वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो इसलिए 3 से 12 या फिर 7 से 12 डेज। अब बात करते हैं पैथोजेनेसिस। पैथोजेनेसिस इस तरह है जैसे बोर्डिटेला पर्टूसिस एयरवे के जरिए, ओरल कैविटी के जरिए एयरवे में दाखिल होता है, तो वहां जाके इंटर होता है ओरल कैविटी के जरिए, तो कोलोनाइज होता है। कोलोनाइज होने के बाद मल्टीप्लाई करता है। मल्टीप्लाई करने के बाद अपनी बोर्डिटेला पर्टूसिस टॉक्सिन रिलीज करता है। वो टॉक्सिन रैपिडली पर्टूसिस टॉक्सिन लीड करते हैं रैपिडली ब्रेकडाउन ऑफ द एयरवेज सेल्स की। अब हम बात करेंगे क्लिनिकल फीचर की। क्लिनिकल फीचर्स होपिंग कफ के जो है 3 फेजेस की सूरत में आते हैं। पहला फेज पहले वीक में आता है। पहले फेज को हम प्रोड्रोमल फेज कहते हैं। प्रोड्रोमल फेज हाईली इंफेक्शियस होता है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का। पहले फेज में अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इंफेक्शन होता है। इसमें होता क्या है, कंजक्टिवाइटिस होता है, कंजक्टिवाइटिस। दूसरे नंबर पर राइनाइटिस। तीसरे नंबर पे जो मेन है ड्राई कफ होती है। इनके साथ साथ लो ग्रेड फीवर, मैलेज, एंड हेडेक होती है। उसके बाद आता है दूसरा फेज। दूसरा फेज दूसरे वीक में शुरू होता है। दूसरे फेज में लो ग्रेड फीवर हाई ग्रेड फीवर में बदल जाता है। हाई ग्रेड फीवर बोर्ड्स ऑफ कफ, यानी कि मुसलसल खांसी आती है। उसके बाद बार्किंग साउंड, बार्क कफ।
उसके बाद फेस जो होता है साइनोज्ड हो जाता है, यानी चेहरे का रंग बदल जाता है, नीला पड़ जाता है, फेस साइनोज्ड। आईज बल्ज हो जाती हैं, आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं, बल्ज्ड आईज। गर्दन की वेन्स फूल जाती हैं, इंगोर्ज्ड वेन्स, वेन्स। इवन डेथ भी हो सकती है, इवन डेथ कैन ऑकर। एंड फाइनली रिकवरी फेज। रिकवरी फेज तकरीबन 1 हफ्ता लेता है नॉर्मलाइज होने में। रिकवरी फेज टेक ऑलमोस्ट 1 वीक टू नॉर्मलाइज, टेक 1 वीक टू नॉर्मलाइज। अब हम बात करेंगे इन्वेस्टिगेशंस में। हम सीबीसी करेंगे, कंप्लीट ब्लड काउंट, सीबीसी। सीबीसी में हम स्ट्राइकिंग लिम्फोसाइटोसिस देखेंगे, सीबीसी स्ट्राइकिंग लिम्फोसाइटोसिस। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट की। ट्रीटमेंट व्होपिंग कफ की टोटली सपोर्टिव है, यानी जो जो सिम्टम्स हैं हमें उन सिम्टम्स को ट्रीट करना है, ट्रीटमेंट सपोर्टिव। अगर बात की जाए ड्रग ऑफ चॉइस की, व्होपिंग कफ की जो ड्रग ऑफ चॉइस है वो 3rd जनरेशन सेफलोस्पोरिन या मैक्रोलाइड्स होते हैं। 3rd जनरेशन सेफलोस्पोरिन, स्पोरिन या फिर मैक्रोलाइड, मैक्रोलाइड। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।